सो हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वी गार्ड के वाटर हीटर की, जो कि 15 लीटर्स कैपेसिटी के साथ आता है। तो अगर आप भी इस हीटर को परचेज करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीडियो को आगे देखते रहिए। मैं आपको बताऊंगा इसके फीचर्स, इसकी डिटेल्स और क्या आपको इसको परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने इसको अमेज़ॉन से परचेज़ किया है और ये हीटर मेरे को पड़ा है 7000 रुपीज़ का। तो अब हम कर लेते हैं इस हीटर को अनबॉक्स और देख लेते हैं कि कैसा है ये हीटर और क्या है इसके खास फीचर्स। तो दोस्तों, जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, मैंने इस हीटर को अनबॉक्स कर दिया है और ये हीटर हमें देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और बाकी ये हमें साथ में दी गई है इसके यूज़र मैनुअल गाइड, जिसमें आपको इसकी डिटेल्स दी गई हैं और कि कैसे इसको यूज़ करना है, उसके क्या क्या फीचर्स हैं, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। और इसके अलावा ये है इस हीटर का फ्रंट, और साइड में यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका लोगो और बाकी इसकी वारंटी, जो कि आपको यहाँ मिलती है 2 साल की, वो इसके साइड में आपको दी गई है। बाकी ये इसका बैक है जहाँ से इसकी फिटिंग होगी। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, इस हीटर को बनाने में हाई क्वालिटी मिल्ड स्टील का यूज़ किया गया है, जिससे कि जो पानी है वो काफ़ी देर तक इस हीटर के अंदर गर्म रह पाता है। और बाकी जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जो वी गार्ड कंपनी है वो काफ़ी अच्छी कंपनी मानी जाती है हीटर्स के मामले में। काफ़ी अच्छे हीटर्स ये कंपनी हमें प्रोवाइड करती है। और यहाँ पर आपको दिए गए हैं इस हीटर के कंट्रोल्स, जिससे कि आप पानी को गर्म कर सकते हैं और काफ़ी, जब अगर आपको ज़्यादा गर्म लगता है तो आप कम कर सकते हैं। ये इसके कंट्रोल्स हैं, यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और ये है आपका इस वाटर हीटर का प्लग, जो कि देखने में काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। और जो इसका वायर है वो भी काफ़ी सॉलिड और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मेरे को लग रहा है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको दिए गया है इसके फिटिंग का सामान। तो फ्री इंस्टॉलेशन आपको इस जो वाटर हीटर है इसमें मिल जाती है। तो ये आपका इसका सामान है, बाकी जो फिटिंग होगी और जो पाइप्स है इसके वो सब इसमें आपको मिल जाते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको एक बार इसको फिट करके दिखा देता हूँ कि हमारे बाथरूम में कैसा लग रहा है फिट होने के बाद। तो जैसा कि आप अभी देख पा रहे हो, जो गीज़र है वो मैंने वॉल के ऊपर फिट कर दिया है और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है हमारे वॉशरूम में। और दोस्तों, अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट हो, अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं इस गीज़र के बारे में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।